हेलो गाइस, हेलो। हम आए अपने गांव ब्लैक। यहाँ ना बहुत ठंडी हवा चल रही है। यहाँ ना एकदम जंगल लुक आया है, देखिए। हेलो गाइस। और यहाँ पहाड़ी फल है और काफल है, एकदम नारंगी होता है। हम आपको ना आटे दिखाएगा। अभी हम मंदिर जा रहे हैं, वो भी काली माता के डोरी खेत से ऊपर है। इसलिए हम जा रहे हैं मंदिर। तो देखिए हमारे साथ चलते जाइए, हम आपको दिखाते हैं। चलिए आ जाए, आइए गाइस, आइए गए ऐसे मंदिर तो माता का। हाँ गाइस, आएगा चल बोला ठंडे नहीं हो चुके हैं।